हाय एवरीवन, ये देखिए पॉकेट मनी दोनों आधा आधा बांट लेना। पॉकेट मनी दिया जा रहा है। इधर बहन खांस रही है। क्या दिया है चुपके से, चलो देखते हैं। अगर आप लोग को पसंद आए वीडियो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। क्या है? ओ, ये खांस रही थी तो बाय बाय, दिया टाटा, है। गुड बाय।